आखिर इस बंदे ने नदी से ऐसी क्या ही चीज ढूंढ निकाली कि मोदी जी ने इसे पूरे 1 करोड़ रुपए ही दे। दरअसल दोस्तों कुछ दिनों पहले मोदी जी की इस बंदे के साथ दोस्ती पर आज पता ही नहीं मोदी जी को एकदम से क्या, और इस बंदे को चैलेंज देकर कहते हैं, अगर तुमने इस समुद्र के कचरे से एक ऐसी चीज बना दी जिसे देखकर मेरा मन खुश हो जाए, तुम्हें पूरे 1 करोड़ रुपए दे। क्या था दोस्तों, ये बंदा मोदी जी के चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेता है और उस चीज को बनाने लगता है। अब ये लगभग पूरा ही हो गया, पर ये देखने से पहले दोस्तों एक बाप की चप्पलें घिस जाती काम करते करते, क्योंकि उसे अपनी चप्पलों से ज्यादा आपके पेट की परवाह रहती है। आज अपने प्यारे पापा के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, और जो अपने भोले पापा के लिए इतना भी नहीं कर सकता वो कृपया वीडियो से दूर रहे। साथ अपने प्यारे पापा के लिए ये वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना। देखो दोस्तों, इसने तो कचरे से कितना गजब का डस्टबिन बना दिया।